बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माशाल्लाह सी चक मदरसा मंडी सी आज अस हफ्ते दी गए इतना कि माशाल्लाह लाले होना गूँ माशाल्लाह बच्चा कि अपन ब्रीडर बच्चा ठीक है ना सही ना सवेले सवेले ब्रीडर बच्चा लीते तो माशाल्लाह क्वालिटी वाला 100% और माशाल्लाह इन्हों को पुछना कितों है अस्सलाम वालेकुम लाला जी कितों है भाईजान सरगोदा तो है माशाल्लाह चीज़ एक तोहफा कि साढ़े किने पसंद आ गया मैं ले ले माशाल्लाह सी बकरियां वास्ते कि या इन्हें वास्ते रखने वास्ते कि रखने वास्ते चीज़ फुल पसंद है केरी मंडी तू कि लाला मदरसा मंडी तू माशाल्लाह कितने साढ़े को कि लाला तू रेट 1,20,000 माशाल्लाह सी तीन भी खा दो लाला ले लेकिन करो ना माशाल्लाह सी 1,20,000 देना बच्चा लीते 100% और एंड क्वालिटी है जै भी कोई बच्चे अपना रब्ता करे अल्लाह हाफ़िज़ दो ऐसे पैसे चेक को अल्लाह से तुम्हारी नसीब है माशाल्लाह सर उन्होंने तो बाद है कि लाड दी है माशाल्लाह अजमतुल्लाह भैया ठीक है ना वो बच्चा बेचे ना बाहर काटो बाहर माशाल्लाह 12 बच्चे नो बच्चा पा के ना ठीक चंगा ले लाइयो माशाल्लाह सी अजमत भैया ठीक ना सरगोदे तो इना को 12 बच्चे माशाल्लाह तना पहले जो वीडियो दे सो जान दे सो अस्सलाम वालेकुम लाला लाला कितनी बच्चे की देवे लाला 12 बच्चे अच्छा केरी मंडी तो आज की दिखड़े तेरी बरसी मदरसा मंडी तू माशाल्लाह सी रेट दे मुतमीने लाला अच्छा क्या रेट की देवे बार 65,000 सही रेट है बहुत महीने में सही रेट पसंद है क्या नहीं है बच्चे चलो माशाल्लाह खोल दे लडवाओ यार क्या है ना रेट ले बढ़िया आगे तेरी राह दिखा उन्होंने तो बाद अजमत भैया उन्हें नाल यानी कि दिन ये भी सरगोदा तो माशाल्लाह दिन ना उरी दिन उन्होंने तो बाद 8 बच्चे ना 8 बच्चे माशाल्लाह लेते हैं एक जलाल पठोरा है माशाल्लाह देखो सारे चीज़ा एक तो एक बाद क्वालिटी वाले माशाल्लाह से तोते फेस दे माशाल्लाह देखो से चीज़ा चेक करो माशाल्लाह इना उरी से अस्सलाम वालेकुम भाई कौन आ तू आओ मारे ने क्या हाल उमर भाई कितने बकरे की दिन माशाल्लाह बच्चे कितों की देवे केरी मंडी तो मदरसा मंडी भाई सही रेट दे मिलन रेट शो करो क्या रेट की देवे रेट 74 सही रेट है मोतमीने रेट दे सही रेट माशाल्लाह सी ना कोई ना कोई 74,000 उठे माशाल्लाह क्वालिटी वाले सारे और तोता फेस माशाल्लाह खोलो लड़वाओ यार ले ये जोड़ी अब माशाल्लाह शेर की बच्चे कितने गए ये जा कितो है भाई साहब जांग तो भाई साहब माशाल्लाह सी कितने जा जोड़ी की आप कितने 1 लाख माशाल्लाह रेट दे मुतमीने वे सही रेट दे मिलन माशाल्लाह सी तोता फेट डिजाइन माशाल्लाह 1,57,000 इनको जोड़ी दी माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ और तोता फेट माशाल्लाह फुल ये भाई होना ठीक है ना को सौदा माशाल्लाह बड़े ठीक है बच्चा छे के ए बच्चा दी दे माशाल्लाह छे कौन सही कितने की देवे सही कितने की देवे 70,000 चलो छे कौन से सर उन्होंने तो बाद अपने माशाल्लाह 4 बजे इतने चाचे उन्हें आप लैन माशाल्लाह नया हफ्त हो गए माशाल्लाह कमाल ने चीज़ा और चारे माशाल्लाह पीले मखे चिट्टे तल दे ठीक है ना माशाल्लाह चाचे को पूछते हैं कितों की नैन अस्सलाम वालेकुम चाचू अच्छा क्या हाल है चाचू अच्छा कितों आवे बखारे जो माशाल्लाह सी अच्छा कितनी बचे की देव साढ़े किने केरी मंडी से की देव साहब अच्छा ऐसा माशाल्लाह सही रेट दे मिलन पसंद है बच्चे माशाल्लाह अच्छा चाचू ये अपना दसाओ कि क्या रेट की देवे रेट शो 74,000 को माशाल्लाह सी 74,000 को बच्चे इतने कमाल ने चीज़ें ठीक है ना रेट यही संग तक शो करने कि ताकि भी पता लगे कि जे नस्ली बच्चे ने 4 महीने का 5 महीने का बच्चा इन्होंने रेट ही चलते पे बाकी नॉर्मल क्वालिटी जियो समा तक 40 का 45 का भी मिले ठीक है ना नस्ल के पैसे होने ठीक है ना सारे नस्लों के पैसे होने ठीक है ना इन्हों की उम्र सिर्फ 5 महीने 4 4.5 महीने लेकिन सिर्फ नस्लों के पैसे ने कलर प्रिंट और नस्लों के माशाल्लाह अपना टोटल अज नहीं जानवर चाहे से माशाल्लाह पिछू आप 45 जानवर बच्चा खड़े माशाल्लाह जी कमाल ने चीज़ें सर जै भी कोई हमने आप सर ये उन्होंने बाद 6 बच्चे माशाल्लाह बेचन अपना माल माशाल्लाह काफ़ी तादाद यानी कि वेगे बाकी 22-23 बच्चे खड़े अस्सलाम वालेकुम सही अगा थी सही अगे बेचा अस्सलाम वालेकुम कितनी बच्चे की देवे चाचू कितने की देवे ये क्या रेट कोई देता फाइनल 72 की देवे केरी जातो है तुसा तला गाम तो है बहुत महीने में रेट दे सही है अच्छा ये मशवरा दो कि अपना नस्ल माशाल्लाह सारी क्वालिटी की में कितने साल सारे को माल गिंदे तकरीबन 3 साल सारे को माल एक लगातार गिंदे खड़े हुए माशाल्लाह सी क्वालिटी लेना को बच्चे देते 72,000 पुठे को माशाल्लाह क्वालिटी चेक करो नस्ल ठीक है ना माशाल्लाह बच्चे देते खोलो यार ले खोलो एक कमाल बच्चे लीधन 5 बच्चे माशाल्लाह सेल कितने अगुआ यार 1 मिनट से यार 1 मिनट हाथ सही माशाल्लाह से इना लीधन अस्सलाम वालेकुम लाला भजन कितने है लाला ये माशाल्लाह कितनी बच्चे की लाला 5 जी सामने वाला चीज़ा सही रेट से मिलन माशाल्लाह बहुत कितने लीधन 66,000 पुठे को माशाल्लाह सही 5 बच्चे बच्चा रीते इन्हें ला लेना को ठीक है ना पूछते हैं कितों माशाल्लाह और कितों वास्ते कितने ब्रीडिंग वास्ते या पालन वास्ते अस्सलाम वालेकुम लाला तुसा डिसेंट कौन डिसेंट अस्सलाम वालेकुम चाचू
कितों है वे इसलिए तो माशाल्लाह एक बच्चा है ब्रीडिंग वास्ते किते वे बकरियां वास्ते किते वे शायद पसंद ही है केरी मंडी तो किते वे मदरसे वाली मंडी तो किते वे माशाल्लाह शायद पसंद है बकरा सोना है माशाल्लाह बकरा माशाल्लाह सीना कोई के बच्चा लीते बाकी अपने जानवर यानी कि पूरे बच्चे गणन 4-5 बच्चे गणन दे 10 को करन दे माशाल्लाह खोलो सी खोलो बच्चा